आपने कभी ना कभी तो ऐसा जरूर सोचा होगा कि एरोप्लेन में केवल फीमेल स्टाफ ही क्यों होते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ। प्लेन एक जगह से दूसरे जगह पर जाने के लिए ईंधन का इस्तेमाल करता है। अब हवाई जहाज को ट्रेवल करने के लिए कितना ईंधन लगेगा वह सीधे तौर पर एरोप्लेन के वजन के ऊपर निर्भर करता है। यानी कि जितना ज्यादा हवाई जहाज का वजन होगा उतना ही फ्यूल लगेगा, जिससे कि एयरलाइंस कंपनियों का खर्च बढ़ेगा। प्लेन में एयर होस्टेज के तौर पर लेडीज स्टाफ को इसलिए रखा जाता है जिससे कि फ्यूल की बचत हो सके। हम सबको पता है कि पुरुष की तुलना में महिलाओं का वजन अक्सर 30 से 35 केजी कम होता है। इसीलिए हवाई जहाज में फीमेल स्टाफ होती है ताकि ईंधन का कम इस्तेमाल हो और मुनाफे में बढ़ोतरी दिखे। और ऐसा करके एयरलाइंस कंपनियां हर साल 5 से 6 करोड़ रुपए बचाती है।